कन्नड इथं प्रजापिता ब्रह्मकुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालयाच्या वतीनं समारोह अशी रॅली काढण्यात आली आणि विविध कार्यक्रमाचं आयोजन यावेळी यावेळी करण्यात आलं जिल्हाभरातून नागरिकांची मोठ्या संख्येनं उपस्थिती होती या ईश्वरीय विश्वविद्यालयाच्या नवनिर्मित सेवा केंद्राच्या उद्घाटन प्रसंगी दीप प्रज्वलन करून सत्संगात चालणाऱ्या माता भगिनींनी आपल्या डोक्यावर कलश धारण करून भाई बहिणींनी आपल्या हातात झेंडा घेऊन भव्य दिव्य अशी रॅली काढण्यात आली या ठिकाणी बसस्टँड ते हिवरखेडा रोड रॅली काढण्यात आली या रॅलीतून शांतीचा संदेश देण्यात आला नंतर या ठिकाणी नवनिर्मित राजयोग भवनाचं उद्घाटन समारोह राजयोगिनी ब्रह्माकुमारी संतोष दादीजी यांनी रिबेन कापून या भवनाचं उद्घाटन केलं आणि जिल्ह्यातील सर्व सेवा केंद्रावरील संचालिकांना ईश्वरीय सौगात देण्यात आली या ठिकाणी दादीजी यांनी मनुष्य जीवनामध्ये परमात्म्याच्या प्राप्तीसाठी अनमोल वचन सांगितलं आणि आपल्या दहा इंद्रियांसाठी मोलाचं मार्गदर्शन केलं या ठिकाणी छत्रपती संभाजीनगर मुख्य प्रशासिका शीला दादीजी यांनी देखील मार्गदर्शन केलं आणि या ठिकाणी कन्नड संचालिका अनुदिदी शांता दिदी मंगल दिदी सुमन दिदी कमल दिदी ज्योती दिदी भाग्यश्री दिदी आदींनी विशेष परिश्रम घेतले ये वाले आमदार उदयसिंह राजपूत रघुनाथ भाई नगराध्यक्ष संतोष कोले नगर सेवक शिवकुमार जयसवाल मनोज पवार आदि इन प्रमुख उपस्थिति होती। आज इस कंडक्टरी में विशेष शिवालय का उपनिवेश हो रहा है। आज इसका नाम है राजयोग भवन। इस राजयोग भवन में राजयोग की विदा दी जाएगी, शिक्षा दी जाएगी। जिस राजयोग के द्वारा हम अपने कर्म इंद्रियों का मालिक बन सकते गीता में जो योग सिखाया हुआ है तो उस योग को अपनाने से हमारी जो भी कर्म इंद्रियां हैं शूल कर्म इंद्रियां मुख कान नाक आँखें अथवा मन बुद्धि और संस्कार जो सूक्ष्म कर्म इंद्रियां हैं इनके ऊपर हमारा पूरा पूरा कंट्रोल हो जाता है कंट्रोल के कारण ही हम सत्कर्म करने के लिए हमें प्रेरणा मिलती है शक्ति मिलती है जितना जितना हम परमात्मा के साथ बुद्धि का योग लगाते हैं वो सर्वशक्तिवान होने के कारण उसके द्वारा हमें शक्तियाँ मिलती है और उन शक्तियों से ही हम अपने मनोविकारों के ऊपर विजय प्राप्त कर सकते हैं तो यहाँ इस भवन में जो भी आत्मा आएगी उनको ये शिक्षा दे करके अपने मनोविकारों के ऊपर विजय प्राप्त करके अपने जीवन को पवित्र और योगी बनना सिखाएगा जिससे उनका जीवन सदा के लिए सुखी और समृद्ध हो जाएगा हमारी यही शुभ भावना है कि तो ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ कन्नड़ के लोग आकर के अपना ईश्वर से जन्म सिद्ध अधिकार लेंगे तो सुख शांति और संपत्ति का है वो प्राप्त करेंगे प्रतिनिधि रमेश नेटके जिला छत्रपति संभाजी नगर एन न्यूज मराठी